के दिल मेरा गोरिया चली के दिल मेरा गोरिया चली के निंदिया। हेलो दोस्तों, मैं हूं आरिफ, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक्नो आरिफ। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं पोर्ट्रॉनिक्स ब्लूटूथ स्पीकर जो कि साउंड ड्रम पी है मॉडल नंबर। तो आज हम इस स्पीकर में जो है डीजे सॉन्ग्स प्ले करने वाले हैं और इसका परफॉर्मेंस देखेंगे कि डीजे सॉन्ग्स प्ले करने के दौरान इसका परफॉर्मेंस कैसा रहता है। तो इसका अनबॉक्सिंग वीडियो मैंने जो है 20 से 25 दिन पहले दिया था। अगर आप वो वीडियो नहीं देखें तो आई बटन या डिस्क्रिप्शन से आप उस वीडियो को जा कर के देख सकते हैं। तो चलिए आज हम इस वीडियो में जो है इस स्पीकर पे डीजे सॉन्ग्स प्ले करते हैं और आपको साउंड आउटपुट सुनाता हूँ कि इसका जो है डीजे सॉन्ग प्ले करने पे जो है इसका साउंड क्वालिटी कैसा रहता है। तो अगर आप भी इस बारे में जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो चलिए वीडियो को फटाफट से हम स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। तो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं ये स्पीकर मैंने ऑन कर रखा है और ये पीसी से भी कनेक्ट किया हुआ है। तो चलिए फटाफट देर न करते हुए हम सॉन्ग्स को प्ले करते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि आपने इसका अभी साउंड टेस्ट सुना तो मैंने इसमें जो है हर तरह के डीजे सॉन्ग्स प्ले किया तो इसमें जो है डिस्टॉर्शन ज़रा भी देखने को नहीं मिला। तो काफ़ी अच्छा ये वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है जो कि 2000 से 2500 में देखने को मिल जाता है आपको। और ये काफ़ी पॉपुलर स्पीकर है, ये काफ़ी अच्छा ज़्यादा सेल होने वाला स्पीकर है। तो अगर आप भी इस स्पीकर को परचेज़ करना चाहते हैं तो मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, आप वहाँ जाकर के बहुत ही आसानी से इस स्पीकर को परचेज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा? उम्मीद करता हूँ कि आपको इस छोटी सी वीडियो से कुछ हेल्प मिली होगी। अगर हेल्प मिली है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।